صلى على رسوله الكريم الله قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام الدين الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم بزرگان محترم آج کا یہ اجلاس جس کا عنوان ہے جس کا مضمون ہے بدلتے حالات میں اس ملک میں رہنے والے اہل ایمان کی اور اہل اسلام کی کیا ذمہ داریاں ہیں آپ کے اس اجلاس کا عنوان ہے میں اپنی بات کچھ آپ کے سامنے رکھنے سے پہلے آپ سب کو بے انتہا دل کی گہرائیوں سے اس بات کی مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ایسے مصروفیت کے وقت میں ابھی ابھی رمضان گزرا ہے اس کی تھکاوٹ ہمارے بدنوں پر ہے اور پھر عید ہو کر ابھی ایک ہفتہ ہوا ہے ہر ایک کو اپنی اپنی ذمہ داریاں اور اپنے گھر کے مسائل رشتہ داروں کے پاس آنا جانا اور پھر رمضان کے بعد شادیوں کا سیزن یہ تمام مصروفیات کے باوجود ایک اہل علم کی آمد ہمارے شہر ہوئی حضرت مولانا محمد فاروق صاحب مدنی مجلس الدورانی یہ بہت بڑی علمی شخصیت ہے وہ استاد شیخ الحدیث فلاح دارین بھی ہیں اور استاد حدیث جامعہ اسلامیہ ارشاد المقتل کنواں بھی ہے کئی مرتبہ ہمارے شہر پا چکے ہیں اور خاص طور سے شہر کھمم اور یہاں کے اہل علم سے ایک خاص مناسبت اور رشتہ ہے جب بھی مولانا ادھر تلنگانہ یا آندھرا کا سفر فرماتے ہیں تو جاتے ہوئے یا آتے ہوئے اگر راستے میں کھمم ہوتا ہے تو ضرور اس کے لیے کچھ نہ کچھ وقت نکالتے ہیں تو یہ ہمارے لیے بہت ہی خوش قسمتی کی بات ہے حالانکہ مولانا کا وقت اتنا ٹائٹ اور اتنا مصروف ترین رہتا ہے کہ رمضان جیسے مبارک مہینے میں بھی آپ کو وقت نہیں ملتا کہ آٹھ دس دن لندن میں رہتے ہیں پھر انگلینڈ میں ہیں پھر جامع طور پر لوگ جو ہے اتنا خواہش کے ساتھ استفادے کے لیے بڑے بڑے یورپی ممالک میں انگریزی ملکوں کے اندر وہاں پر بڑے بڑے مساجد میں رمضان میں ایک ہفتہ یا دو دن چار دن پورے علاقے کے لیے پارٹی جاتے ہیں تو اتنی مصروف ترین شخصیت اور سال بھر کے اندر کئی مرتبہ بیرون ملک علمی لائن سے اصلاحی لائن سے اور مسلمانوں کے مسائل کی لائن سے جو ہے ان کے سب اسفار ہوتے رہتے ہیں اس کے باوجود ایسی مصروف ترین شخصیت اس کا ہمارے علاقے سے اتنی محبت کرنا اور یہاں رہنے والے اہل علم سے اتنی محبت رکھنا یہ واقعتا اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے ورنہ بہت سے لوگ آتے ہیں اور اپنا کچھ بولتے ہیں اور چلے جاتے ہیں لیکن ہمیشہ جب بھی فون پر بات ہو یا اس علاقے کا کوئی آدمی ان سے ملاقات کر لے تو کھمم کے احوال کو پوچھنا یہاں کے دینی سرگرمیوں کے بارے میں معلومات کرنا میں سمجھتا ہوں کہ کسی بڑے اہل علم کا جس کی صبح سے شام تک کی زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے پڑھانے میں گزر رہی ہے اس آدمی کے دل میں یہ مقام یہ ضلع اور یہاں کے مسلمان یہاں کے اہل علم اگر رہتے ہوں تو سمجھیے یہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے حضرت کی تشریف آوری ہوگی ان کی تشریف آوری سے پہلے کچھ کہنے کے لیے موضوع کے مناسبت سے مجھے کہا گیا پہلے سے تو مجھے معلوم نہیں تھا کہ مجھے بھی یہاں پر کچھ بات کرنا ہے کچھ آپ کے سامنے عرض کرنا ہے لیکن یہاں آنے پر بلایا گیا تو میں چند باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں پہلی بات تو یہ ہے کہ حالات تو پورے عالم کے بدلے ہوئے ہیں ہمارے ملک کے ہی نہیں ہر طرف ہم جہاں کہیں بھی نظر دوڑا ہے اور جس اخبار میں جس میڈیا میں جہاں کہیں پڑھے ہر جگہ پہلے جیسے حالات نہیں ہیں اور ان تمام حالات کا خلاصہ یہ ہے ان تمام حالات کا حاصل یہ ہے کہ ہر طرف
और पूरे मसाइल का सिर्फ फोकस इस बात के ऊपर है कि इस दुनिया में किस तरीके से मुसलमानों के नाम को मिटाया जाए, उनके दीन को कमजोर कैसे किया जाए। पूरे आप पूरे नक्शे पर निगाह है, हर एक का फोकस, हर एक की ख्वाहिश, हर एक की तमन्ना और हर एक का यही मेहनत है कि किस तरीके से मुसलमानों को जिल्लत और रुसवाई पर लाकर खड़ा कर दिया जाए, उनको कैसे बदनाम किया जाए और उनके दीन पर उनके इस्लाम पर कैसे डाला डाला जाए। हर तरफ यही हालात और तमाम हालात का खुलासा यही है कि इन बदलते हालात में हमारी जिम्मेदारियां क्या। हमारी जिम्मेदारियां बहुत हो सकती है, दीनी जिम्मेदारियां भी है, मिल्ली जिम्मेदारियां भी है, घरेलू जिम्मेदारियां भी है, अपने इलाके की जिम्मेदारियां भी है, अपने मुल्क में एक मुल्क में रहने वाले एक शहरी की हैसियत से भी हमारी जिम्मेदारियां हैं। लेकिन उन तमाम जिम्मेदारियों में जो सबसे पहली जिम्मेदारी ऐसे हालात में जो है वो हमारे लिए जहां पर हर तरफ यलवार है, हर तरफ हमला है, हर तरफ हमारे ईमान पर डाका डालने की, मुसलमानों को जिल्लत और रुसवाई में मुब्तला करने की कोशिश हो रही है, तो पहली जिम्मेदारी हमारे लिए है कि हम अपने ईमान की हिफाजत इन हालात में कैसे करें। सबसे बड़ी जिम्मेदारी और सबसे अहम जिम्मेदारी हमारी है कि हमारा ईमान कैसे महफूज रहे इन हालात में, क्योंकि हर तरफ यही कोशिशें हैं, यही मेहनतें हैं कि मुसलमान इस्लाम पर से हट जाए, दीन पर से हट जाए, सुन्नत नबवी से उसकी जिंदगी फिसल जाए, वो आम लोगों के जैसा जैसे पूरी दुनिया जी रही है, अपनी शनाख्त को मिटाकर, अपनी पहचान को मिटाकर वो लोग भी वैसे ही जीने के ऊपर आ गए। हर तरफ यही कोशिश हो रही है, तो ऐसे मौके के ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो हमारे ऊपर आए होती है कि हम अपने ईमान की कैसी हिफाजत कर सकते हैं, क्योंकि ईमान एक अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। और ये बात अपने जहन में रखें कि इतनी बड़ी नेमत है कि इसकी कोई कीमत दुनिया के अंदर नहीं, और कोई आदमी कुछ भी खर्च करके ईमान को राई के दाने के बराबर हासिल नहीं कर सकता। ये सिर्फ अल्लाह की दया है, ये सिर्फ अल्लाह की नेमत है। अल्लाह जिसको चाहते हैं उसको ईमान से और यकीन से जो है नवाजते हैं, ये अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। और ये बात भी याद रखें कि जो जिस आदमी को जितनी बड़ी नेमत दी जाती है और जितना बड़ा इनाम उसके ऊपर होता है, उसको जो है उसकी हिफाजत भी वैसे ही करनी पड़ती है। और अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान का, ईमान की तकसीम का जो सिलसिला है, ईमान को देने का जो सिस्टम है, जो निजाम है, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हाथ में रखा, किसी के हाथ में नहीं रखा। अल्लाह ने बराह रास्त अपने हाथ में लिखा है। अल्लाह जिसको चाहते हैं उसको ईमान की दौलत हमेशा हमेशा के लिए देते हैं, और जिसको चाहते हैं हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह ईमान की दौलत से जो है महरूम कर देते हैं। उसके तकसीम की, उसका तकसीम का सिस्टम और ईमान के हासिल करने का जो सिस्टम है वो अल्लाह की दया से मिलता है। इसीलिए हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला ये फरमाया करते थे हमेशा के अगर ये अल्लाह का बहुत बड़ा करम है कि अल्लाह ने ईमान के बांटने और ईमान के तकसीम करने की जिम्मेदारी ये अपने हाथ में रखी है, अगर किसी और के हाथ में होती तो मुझ जैसे काले कलोटे और बदसूरत आदमी और इंसान को कौन ईमान दे सकता। ये अल्लाह की नेमत है कि अल्लाह ने अपने हाथ में ले रखा है, और कितने बड़े ईमान से अल्लाह ने नवाजा कि जो है हजरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज शरीफ में जब आसमानों पर तशरीफ ले गए, वहां जो है कदमों की आहट सुनी, हजरत जिब्रील से पूछा कि ये कदमों के चिहानों पे आदमी नजर नहीं आ रहा है, लेकिन किसके चलने के कदमों की आवाज आ रही। तो हजरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि हजरत बिलाल के जन्नत के अंदर चहलकदमी के कदमों की जो है आवाज। इतना बड़ा ईमान, इतने बड़े ईमान वाले, इतने बड़े यकीन वाले, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको फरमाते हैं कि अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है कि अल्लाह ताला ने ईमान की तकसीम की जिम्मेदारी अपने हाथ में रखी, किसी के हाथ में नहीं। अगर किसी और के हाथ में होती, मुझ जैसे गरीब आदमी को जिसको खाने को मयसर नहीं, जिसे पीने को मयसर नहीं, और मुझ जैसा बदसूरत आदमी को
कोई काली मुझसे ज्यादा काला कलर वाला कड़ी था, मुझसे ज्यादा पीले दाग वाला उस वक्त दुनिया में कोई नहीं था, मुझ जैसे पलते हैं ऐसे आदमी को ईमान कैसे मिल जाता। इसलिए वो फरमाते हैं कि अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है कि अल्लाह ने ईमान की तकसीम अपने हाथ में रखी, आए गैरों के हाथ में अल्लाह ने नहीं। तो ईमान ये बहुत बड़ी नियमत है और ये इसकी ईमान की जो है आदमी जितनी हिफाजत करता है, जितना कदर करता है, ईमान उसके पास जो है महफूज रहता है। थोड़ी भी नाकदरी से, थोड़ी भी बेहतियाती से ईमान जो है उसके हाथों से चला। एक गुजरता वाकया है कि उन्होंने कभी जिंदगी में नहीं हंसा, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट ही नहीं है, जिंदगी में कभी हंसे नहीं। लोग उससे पूछते थे कि भाई आप कभी हंसे नहीं, कभी आप मुस्कुराए नहीं, तो उस अल्लाह वाले ने जवाब दिया कि मैं कैसे हंसूं, कैसे ठट्टे मारूं, कैसे तहतहे मारूं और मेरे को किस तरीके से हंसी आएगी कि मुझे इस बात का कोई इल्म नहीं कि मैं जब दुनिया को छोड़कर जाऊं तो मैं ईमान के साथ जाऊंगा या बेईमानी के साथ जाऊंगा, इस बात की मुझे कोई गारंटी नहीं, इसलिए मेरे चेहरे पर कभी मुस्कुराहट नहीं आई। तो हमारे अल्लाह वाले आखिरी वक्त तक अपने ईमान की हिफाजत के लिए कैसे फिक्रमंद हुआ करते थे कि उनको पता नहीं होता, वो अरुण गगन को पता नहीं होता था कि आखिरी वक्त हमें ईमान मिलेगा नहीं मिलेगा। तो इसलिए तभी लेकिन वाकई में बताया गया है कि जिस वक्त उनकी मौत हो गई चेहरा खिला हुआ था, हंस रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, और जब उनको नहलाया जा रहा था चेहरे पे मुस्कुराहट की, और जब उन्हें कफन दिया जा रहा था चेहरे पे मुस्कुराहट की, यानी जाते जाते हुए उन्होंने पूरे आने वाले कयामत तक के इंसानों को यह पैगाम लेकर गया कि आज मेरे हंसने का मुस्कुराने का वक्त है, कि चूंकि आज मुझे इत्मीनान हो गया कि जब मेरी रूह कब्ज हुई मेरा ईमान मेरे साथ मौजूद था, मेरे ईमान मेरे साथ मौजूद था, इसलिए अब खुशी का मौका है कि मैं जो मुस्कुरा रहा हूं और मैं हंस रहा हूं। तो इससे इस वाक्य से इस बात का अंदाजा होता है कि आदमी को अपने ईमान के बारे में कितना मुतफक्किर होना चाहिए। ऐसे ही हदीस की किताब में एक वाकया नकल किया गया है कि एक सहाबी रसूल थे, एक जंग के मैदान में बहुत दुश्मनों से जबरदस्त मुकाबला उन्होंने किया, कई लोगों को ढेर कर दिया और जबरदस्त मोर्चा संभाले हुए थे, कमांडर इन चीफ थे, जबरदस्त मेहनत की। तो जो है सहाबा किराम वो सहाबी की कारकर्दगी को देखकर, वो सहाबी रसूल के जो है कारनामे को देखकर बस सहाबा किराम हुजूर की खिदमत में हाजिर हो गए, हाजिर होकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल आज तो इन्होंने कमाल कर दिया मैदान जंग में, कमाल कर दिया कि जबरदस्त इन्होंने दुश्मनों से मुकाबला किया, कईयों के सर अलग कर दिए और इस्लाम के झंडे पर इन्होंने बुलंद कर दिया, इनकी जैसी हिम्मत और जवाबदेही का मुजाहिरा किसी ने मैदान जंग में नहीं किया। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से उस सहाबी की ये तारीफ, उनका कारनामा और उनका जो है ये तमाम चीजें कारकर्दगी कारगुजारी सुने, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से उस वक्त ये जुमले निकले, हुआ मिन अहलिना, हुआ मिन अहलिना। एक सहाबा की जमात आके कह रही कि ये जबरदस्त जंग में इन्होंने मुसलमानों के साथ लड़ाई की है, दुश्मनों को घेर दिया, उन लोगों को खदेड़ दिया है, उन लोगों को नाकाम बना दिया है, लेकिन जब अल्लाह के रसूल उनके कारनामे को सुन रहे तो फरमा रहे हुआ मिन अहलिना, वो तो दोज़ख है, वो तो जहन्नम में जाने वाला, वो तो जहन्नम में जाने वाला। तो सहाबा छूट गए कि हम पूरी जमात में इस वक्त जंग में किसी ने उतनी मेहनत नहीं की जितनी मेहनत उस पर मैंने की, और उसी के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि वो जो है जहन्नम में जाने वाला है। तो बस सहाबा चौंक गए, परेशान हो गए, और दो तीन सहाबा उनके ऊपर जो है मुकर्रर हो गए निगरानी करने के लिए कि आखिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जहन्नमी क्यों कहा है, आग में जाने वाला ये तो जबरदस्त मेहनत करने वाले आदमी है, क्या ऐसी चीज है जिसको देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जहन्नमी होने का ऐलान किया। बस सहाबा उनके ऊपर निगरानी करने लगे, उनको जो है देखने लगे, उनके पीछे पीछे उनको ऑब्जर्वेशन के अंदर रखा, तो देखा कि उसी जंग में,
उसी मैदान जंग में अभी जंग खत्म नहीं हुई थी तो वो मैदान जंग में लड़ रहे थे तो दुश्मनों की तरफ से एक तीर पीछे से आया और उनके पीठ में छुपा और सामने से जो है वो तीर निकल गया तो उस तीर के लगने की वजह से उनका खून बहुत ज्यादा बह गया और बहुत तकलीफ में वो मैं अपने आप को महसूस कर रहे थे उस तकलीफ को वो बर्दाश्त नहीं कर सके आखिरी वक्त में उनके जहन में ख्याल आया कि ये तकलीफ मैं नहीं बर्दाश्त कर रहा हूं चुनांचे वो थोड़ी दूर बाजू में हो गए और होकर अपनी तलवार को म्यान से निकाला और तलवार के जो है दस्ते को नीचे रखा और तलवार खुद अपने सीने के अंदर छुपा ली और वो जो है खुदकशी कर ली जिसकी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इतना बड़ा बहादुर आदमी इतना ईमान के लिए काम करने वाला इस्लाम के लिए काम करने वाला अल्लाह के नाम की सल्तनत निकलने के लिए काम करने वाला लेकिन जब उसका आखिरी वक्त आया तो अल्लाह की नाफरमानी के अंदर गुजरा इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुम मिन अहलिल्लाह वो तो जो है दोज़खी अगर वो उससे बर्दाश्त कर लेते और यूं ही तड़पते तड़पते अगर वो मर जाते तो शहादत का मर्तबा शहादत का दर्जा जो है उन्हें नसीब होता लेकिन जो है उन्होंने उसे बर्दाश्त नहीं किया तो वो अमल आखिरी वक्त में ऐसा अमल हो गया जिस अमल को अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाते जिस अमल को अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं फरमाते ऐसी ऐसी हरकत होगी जिसकी वजह से ईमान से जो है हाथ धोना पड़ा तो इसलिए मैं ये बता रहा था कि जो इन बदलते हालात के अंदर जो हमारी जिम्मेदारियां हैं उसमें सबसे अहम और जो बड़ी जिम्मेदारी है कि वो हम अपने ईमान की हिफाजत करें और ईमान की हिफाजत कैसे होती है इंशाल्लाह वो सारी तफसीलात आपके सामने जो है आइंदा और आगे जो है बयान की जाएगी क्योंकि मेहमान खुसूसी स्टेज पर तशरीफ ला चुके हैं उनके आने के बाद मजीद मैं अब जो है अपनी बात को जारी रखना नहीं चाहता मैं ये जो है बेअदबी समझता हूँ कि इतने बड़े इल्म के पहाड़ और अहले इल्म के सामने मैं अपने टूटे फूटे अंदाज में कुछ आपके सामने अर्ज करते जाऊँ ये मुनासिब भी नहीं है और अदब का भी फायदा यही है कि जब आप बड़ा आदमी आ जाए तो आदमी पूरा वक्त जो है उनसे इस्तेफादे में लगाना चाहिए हजरत की तशरीफ ला चुके हैं हजरत के आने तक मुझे कहा गया था कि कुछ कहूँ अभी मैंने बात शुरू की थी जो बात मेरे जहन में उस वक्त आ गई मैंने अल्लाह की तौफीक के से आपके सामने रखा अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको आखिरी वक्त तक ईमान के साथ जिंदा रहने की और ईमान के साथ इस दुनिया से रुखसत होने की तौफीक नसीब फरमाए वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।